ये हैं डॉक्टर रजनीकांत जी, महान कायरोप्रैक्टर हैं, द वर्ल्ड फेमस कायरोप्रैक्टर. He is doing his practice very well in India and abroad, and he is the very kind person. He always used to perform his work with had a migraine. C1 and C2 also. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट में बताएं कि ये पसंद आया है कि नहीं पसंद आया. डॉक्टर रजनीकांत जी का वर्क आपको कैसा लगा? क्या कभी आप में से कोई इनसे मिला है? तो कमेंट में ज़रूर लिखें.